अब मैं एच और एल स्क्रू को फुल टाइट करूंगा। ये है एच स्क्रू, यह एच स्क्रू को हम फुल टाइट करेंगे, पूरा टाइट करेंगे। उसके बाद 3 बार ढीला करेंगे। देखिए मैं एच स्क्रू को 3 बार लूज कर रहा हूँ। जिस तरह से मैं कार्बोरेटर का ट्यूनिंग सेट कर रहा हूँ, आप भी इसी तरह से कीजिए। कार्बोरेटर का ट्यूनिंग सेट करने पर नहीं हो रहा है, कार्बोरेटर को ओपन करके क्लीन कीजिए। ये देखिए यह है एल स्क्रू, यह एल स्क्रू को मैं पहले फुल टाइट करूँगा, पूरा टाइट करूँगा। उसके बाद 3 बार ढीला करूँगा। 3 बार एच स्क्रू को मैं ढीला करूँगा, लूज करूँगा। पेट्रोल से आपने कार्बोरेटर को अच्छी तरह से साफ़ किया है, खोलकर ओपन करके सभी स्पेयर पार्ट्स को आपने वॉश किया है, कार्बोरेटर का ट्यूनिंग सेट किया है। बट अब भी आपका मशीन सही नहीं चल रहा है, आपको चेक करना चाहिए रिंग, पिस्टन और सिलेंडर।